जंगल में एक बड़ा हाथी नदी के पास पानी पी रहा होता है। पेड़ पर बंदर उछल कूद करता है और हंसकर कहता है, अरे हाथी, तुम कितने भारी हो, पेड़ पर चढ़ ही नहीं सकते। अचानक बंदर का केला नदी में गिर जाता है। वो डर से बोलता है, अरे मेरा केला बह गया। हाथी अपनी सूंड से केला उठाकर बंदर को दे देता है। बंदर चौंक जाता है, वाह, तुम तो बहुत समझदार और ताकतवर हो। दोनों साथ हंसते हैं। बंदर कहता है, अब हम अच्छे दोस्त बन गए। हाथी सूंड उठाकर पानी छिड़कता है। बंदर खिलखिलाता है। अगले पार्ट के लिए सब्सक्राइब करें।